हंसता गाता बतियाता वो पुराना मकान, किसी बारात घर सा आंगन, यहाँ लगती चौपालें और दाढ़ ढोकलों के सहबोझ याद आती हैं। कुछ ऊपर नीचे आती जाती सीढ़ियाँ, माँ की रसोई में सिकती रोटियाँ और अंगीठी के निचले हिस्से में पकती शकरकंदियाँ याद आती हैं अभिवादन की मुद्रा में वो थोड़ी सी झुकी हुई मुंडेरें, खुद विश्राम करता वो बैठने का चिकना पत्थर और मेहमानों की प्रतीक्षा करते चबूतरे, वो धाड़ी के थके बैल सा पंखा, हवा से खड़खड़ाती खिड़कियां और उल्टी कटोरी में ढकी ठंडे पानी की सुराही याद आता है। दिन भर मिर्चियां खाता और राम राम करता, पिंजरे से बाहर आने को फड़फड़ाता मिट्टू। याद आती हैं वह सुबह शाम रामायण पढ़ती और दिन भर महाभारत करती। याद आती है खुली छत, जहां देखा करते थे अपने ही पतंगों को कटते और देखा करते थे नन्हे हाथों से आसमान छूने के सपने, अपनी निबोलियों को गिरता संभालता वो नीम का पेड़, शोर मचाकर रोटी मांगते कौवे, कभी आशीर्वाद देती वो बड़बड़ाती दादी। याद आते हैं रेडियो के पुराने फरमाइशी गाने, निश्चित रूप से हमें याद आते हैं रेडियो के पुराने फरमाइशी गाने, किराए के उपन्यास, चंगा पाव की नोक-झोंक और गली में कुल्फी वाले की घंटी। अपने रिश्तों की बात सुनकर छुई मुई सी सिकुड़ती हुई और उठकर कमरे में भागती हुई लड़कियां। याद आती है चाची, बर्नियों में अचार डालती, अपने मैके की बातें बताती और संदूक के गर्म कपड़ों को धूप लगाती। कोलाहल में ढूंढते वो एकांत एक क्षण, और पिताजी की रेलवे स्टेशन की उद्घोषणा सी नसीहतें। याद आता है किसी मेले में खोए बच्चे की तरह अपनी मंजिल ढूंढता एक पतला दुबला सहमा सा लड़का। याद आता है और भी बहुत कुछ, ताजा किस्सों, रोमांचक कहानियों और सुखांत उपन्यास। लेकिन उस ताले लगे मकान, बंद हो चुकी लाला की दुकान और सूनी गलियों के आसपास अब तुम नहीं हो और मैं भी तो नहीं। याद आता है हंसता गाता बतियाता वो पुराना